उड़ीसा के संबलपुर में जहां नशा मुक्ति का अभियान चलाया जा रहा है, वहीं दूसरी ओर बोलो नशा को नहीं नारा पुलिस ने देकर चारों तरफ एक रैली निकाली। आपको बता दें कि संबलपुर में कफ सिरप करेक्शन तथा विभिन्न नशा द्रव्य से दूर रहने के लिए एक सचेतनता रैली का आयोजन किया गया। बोलो नशा को नहीं यह नारा देकर संबलपुर पुलिस की तरफ से एक सचेतनता रैली की गई। यह रैली सुबह 9 बजे से रेल शांतिनगर से आरंभ होकर पूरे शहर की परिक्रमा करने के बाद विभिन्न कॉलेजों के छात्र छात्राओं के द्वारा एक सामूहिक रूप से योगदान के बाद पूरी अच्छे रूप से निकाली गई। रास्ते में नशा निवारण के ऊपर पथ प्रांतिक नाटकों के माध्यम से लोगों को जागरूक किया गया। आपको बता दें कि कुछ दिन पहले संबलपुर में ही लोगों ने नशा मुक्ति के लिए महिलाओं ने भी नशा मुक्ति को लेकर एक ठोस कदम उठाया था, जिस वजह से अब संबलपुर की पुलिस मामले में सक्रिय है और नशा मुक्त करने के लिए अपनी पुरजोर कोशिश में लगी हुई है। संबलपुर पुलिस की तरफ से इस नशा निवारण की यात्रा में काफी भारी संख्या में लोगों ने अपना योगदान दिया, साथ साथ पुलिस के पदाधिकारीगण और सामान्य गणमान्य भी उपस्थित थे। ଆମେ ସଚେତନ କରିବା ଏଇଟା ଚାହୁଁଛୁ କି ଯେନ୍ ମାନେ ନିଶା ବିକୁଛନ୍ ଫାଷ୍ଟ ତ ଭୁଲ ସେମାନଙ୍କର କାଁ କରିକି ଫାଷ୍ଟ ଭୁଲ ହେଉଛି ଆମର, ଯଦି ଆମେ ନାଇଁ କିଣିବା ସେ ବିକିବା କେମିତି? ଯଦି ଗୋଟେ ଦୋକାନରେ ଆମେ ଖାଇବା ଲାଗି ଯାଉଛୁ ସେ ଭଲ ନାଇଁ ବନାବା, ସେ ଦୋକାନ ଯେନ୍ତା ବନ୍ଦ ହେଉଛି, ଯଦି ନିଶା ଘିନି ନେଇ ଗଲା ଜଣେ କେମିତି ବିକିବା ଜଣେ? ଫାଷ୍ଟ ଭୁଲ ସେଟା। ଆଉ ସେକେଣ୍ଡ ଭୁଲ ହେଉଛି ଯେନ୍ ମାନେ ନିଶା ପିଇକରି ଝିଅମାନଙ୍କୁ କମେଣ୍ଟ କରୁଛନ୍, ସେମାନେ ଯେନ୍ ମାନେ ବିକୁଛନ୍ ସେମାନେ ଭାବବାର କଥା। ଯଦି କାଲି ରାସ୍ତାରେ ତୋର ବହେନ ଯାଉଛେ ତାହାକେ କମେଣ୍ଟ ମାରେ ତୋତେ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ? ଏମାନେ କହୁଛନ୍ କି ନାଇଁ ଆମେ ବିକୁଛୁ ଆମର କମାଣି ହେଲେ ଗଲା, ଆମର କାଇଁ ଭାସୁଛେ ଯେ ଯାହା କଲେ? ଆରେ ଭାଇ, ଯେତେବେଳେ ତୋର ବି କାଲି ବହେନଟି ଯାଉଥିବ ତାହାକେ ଜଣେ କମେଣ୍ଟ ମାରିଲା ତ ସିଓର ବାଦ ହବା? ତ କାହା ହେଲା ଯେ ନାରୀ ଯେତିକି ରେସ୍ପେକ୍ଟ ଦିଆ ନ ହେବାର? ଏଇ ଜାଗାରେ ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠୁଛେ ଯେ ଏତେ ଏଜୁକେସନ୍, ଏ ଯେ ଏଜୁକେସନ୍ ଆଗେ ବଢ଼ବାର ପ୍ରତି ବି ଯଦି ଆମେ ଏତେ ଅଶିକ୍ଷିତ ଭାବେ କାମ କରମା ତ କାର କାଣ ଯିବା? ସେଥି ଆମେ ବି ଟିକେ ଭାବବାର କଥା ନାଇଁ ଥିଲେ ଆମର କଣ୍ଟ୍ରିର ଡେଭଲପ କିଛି ବି ହେଇ ନ ପାରବା। ଠିକ କହିସନ୍ ଫରେନ୍ କଣ୍ଟ୍ରି ମାନେ କି ଇଣ୍ଡିଆନ ମାନେ ଖାଲି ସୁଇସନ ଖାଇସନ୍, ବାସ୍ ତିନି ନମ୍ବର ତାଙ୍କର ଚିନ୍ତା ଥିଙ୍କିଙ୍ଗ ବି କିଛି ନାଇଁ ଥାଏ। ଏଥିଲାଗି ଆମେ ସବୁବେଳେ ସଚେତନ ରହିବାର କଥା। ଆଉ ନିଶାକେ ଯେବ ତକ ଆମେ ଆମର ଦେଶରୁ ନା ହଟାମା ତବ ତକ କେବେ ବି ଆମର ଡେଭଲପ ନା ହେଇପାରେ। ଦ୍ୟାଟ୍ସ ଅଲ୍, ଥ୍ୟାଙ୍କ ୟୁ। ନମ୍ବର ଟିକେ ଦେଖି ଯାଇତ ମୁଁ ହେଲା ସାର ଆଉ ନ ଟେକ୍ନୋଲୋଜି ପଠାଇବାର ଯେଉଁ ଆସି ଯ ଆଜି ଯେଉଁ ପ୍ରକାର ଗୋଟେ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ହେଇଛି ନିଶା ଉପରେ କ'ଣ କହିବ? ଆସିକି ତ ଦେଖିଲ ଯେଉଁମାନେ ଛାତ୍ର ସମାଜରେ ଯେଉଁମାନେ ପଥପ୍ରାନ୍ତ ହେଉଛନ୍ତି ନିଶାକୁ ନେଇ ପାରିବାରିକ ଅଶାନ୍ତି ହେଉଛି, କ'ଣ ସବୁ ଶିଖିଲ ନମ୍ବର ୱାନ୍ ଆଉ କ'ଣ ମେସେଜ ଦେବ? ଏଥିରେ ଆମେ ମାନେ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଏହି ମେସେଜ ଦେବାକୁ ଯାଉଛୁ କି ନିଶା ଦ୍ୱାରା କେତେ କ୍ଷତି ହେଉଛି ଲୋକମାନଙ୍କର, କିପରି ପରିବାରର ଅଶାନ୍ତି ହେଉଛି, ସେସବୁ ଆମେ ରେଲି ମାଧ୍ୟମରେ ନାଟକ ମାନେ କରିଛୁ, ସେଇଟା ଲୋକମାନଙ୍କୁ ଦେଖିଛୁ। ଆଉ ଆମେ ରେଲିରେ ସବୁ ସମସ୍ତ ଛାତ୍ରମାନେ ମଧ୍ୟ ଯୋଗ ଦେଇଛୁ କି ଆମେମାନେ ଯଦି ଜାଗ୍ରତ ହେବୁ ଲୋକମାନଙ୍କୁ ବୁଝାଇବୁ ସେମାନେ ବୁଝି ପାରିବେ, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଟ୍ରାଏ କରୁଛୁ। ଯେଉଁମାନେ ନିଶା ସେବନ କରୁଛନ୍ତି କ'ଣ ତାଙ୍କ ସ୍ପେସିଆଲ? ସିଧାସଳଖ ଆପଣ ତ ଛାତ୍ରୀ, ତେଣୁ ଆପଣଙ୍କ ଯେଉଁ ଛାତ୍ର ଭାଇମାନେ ଅଛନ୍ତି କଲେଜ ଲେବୁଲରୁ ହେଉ ସ୍କୁଲ ଲେବୁଲରୁ ହେଉ, ଯେଉଁମାନେ ବାଇ ମିଷ୍ଟେକ୍ ଗୋଟେ ନିଶାଗ୍ରସ୍ତ ଅବସ୍ଥାରେ ଅଛନ୍ତି, କ'ଣ କହିବେ? ଆଜିକାଲି ଦେଖୁଛନ୍ତି ଯେଉଁ ବିଭିନ୍ନ ଗାର୍ଲସମାନଙ୍କୁ ଛେଡ଼ୁଛନ୍ତି ପିଲାମାନେ, ଏସବୁ ନିଶା ନିବାର ନିଶା କରିବା ଦ୍ୱାରା ହିଁ ସେମାନେ ଏସବୁ କରୁଛନ୍ତି। ଏହିସବୁ ନହେଲେ ମାନେ ଏପରି ଖରାପ କାମ କରନ୍ତିନି ସେମାନେ। ଏସବୁ ଓ ନିଶା କରିବା ଦ୍ୱାରା ହିଁ ସେମାନେ ଗାର୍ଲସମାନଙ୍କୁ ରେସ୍ପେକ୍ଟ ଦେଇପାରୁନାହାନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କ ସହିତ ଆସିକି ବହୁତ ସେମାନଙ୍କୁ ନୁକସାନ ପହଞ୍ଚୁଛନ୍ତି। ତମେ ଯେତେବେଳେ ସବୁ ଖାଲି ଜିନିଷ
बहुत रोल अच्छे लोक मान सचेतन करें भी अपील कर लोक सचेतन कर टीवी वन इंडिया न्यूज के लिए नंदनी प्रधान की रिपोर्ट, संबलपुर, उड़ीसा। घटना है उड़ीसा के नुआपाड़ा जिले की, जहां कुल्हाड़ी से मारकर एक व्यक्ति ने महिला की हत्या कर दी। आपको बता दें कि जिला मुख्यालय से लगे बिल टुकड़ी में गत बुधवार की देर शाम एक घरेलू विवाद के चलते प्रताप सिंह राणा, जिसकी उम्र 70 वर्ष है, अपने ही छोटे भाई की पत्नी जगतीन बाई राणा को मौत के घाट उतार दिया। घटना के दौरान मृतक जगतीन अपने खेत में कार्य करने के लिए गई थी, तभी उसे अकेला पाकर जेठ प्रताप सिंह ने उस पर टंगिया से हमला किया, जिससे जगतीन की घटनास्थल पर ही मृत्यु हो गई। मामले की शिकायत के बाद बिल टुकड़ी पुलिस ने आरोपी प्रताप सिंह को गिरफ्तार कर उसके विरुद्ध केस क्रमांक 54/19 में IPC की धारा 302 के तहत मामला दर्ज किया है। गुरुवार को आरोपी को कोर्ट चालान किया गया, जहां उसे जेल भेज दिया गया है। इस संबंध में बेल टुकड़ी थाना अधिकारी प्रभाकर सेठ ने बताया कि आरोपी प्रताप का उसके छोटे भाई और उसके परिवार के साथ लगभग एक वर्ष से बंटवारे को लेकर विवाद चल रहा था। संभवतः इसी विवाद के कारण प्रताप ने अपने भाई की पत्नी पर टंगिया से हमला कर उसकी हत्या कर दी है। पुलिस ने यह भी बताया कि बहरहाल मामले की विस्तृत जांच जारी है, निष्कर्ष निकलते ही सूचित किया जाएगा। टीवी वन इंडिया न्यूज के लिए रितेश राठौड़ की रिपोर्ट, नुआपाड़ा, उड़ीसा। उड़ीसा में क्रिसमस डे के अवसर पर 19वां निमापाड़ा महोत्सव का उद्घाटन किया गया। इस उद्घाटन में माननीय राज्यपाल श्री गणेश लाल जी के द्वारा दीप प्रज्वलित किया गया। साथ ही सम्मानित अतिथि के रूप में गढ़ शिक्षा मंत्री श्री समीर रंजन दास और पूर्व सांसद व स्वाधीनता संग्राम सेनानी भवानी शंकर पटनायक जी ने भी योगदान दिया। जातीय संगीत से शुरू ही इस कार्यक्रम में काफी भारी मात्रा में लोगों ने उत्साहवर्धन किया। इसके साथ ही निमापाड़ा नाम की एक मैगजीन का भी उन्मोचन किया गया। बाद में निमापाड़ा के वरिष्ठ सिखे बिटी प्रभाकर मगरंच को कपिल तिलक सम्मान से भी नवाजा गया। एक साहसी युवती को भी इस आयोजन में सम्मानित किया गया। बाद में मणिपुर से आए कलाकारों द्वारा गुच्चीपुड़ी कोटीपुआ नृत्य का लुत्फ दर्शकों ने उठाया। टीवी वन इंडिया न्यूज के लिए अब्दुल वहाब की रिपोर्ट, नीमापड़ा, उड़ीसा। उड़ीसा के केंद्रापड़ा से आ रही है खबर, जहां डेरावेश ब्लॉक में कल 8वां महोत्सव स्टार्ट हुआ। इस महोत्सव में काफी सारी मात्रा में लोगों ने अपना उत्साह दिखाया। इस मौके पर अध्यक्ष डेरावेश पंचायत समिति के सरोजकांत साहू, सांस्कृतिक संगठन संपादक महोत्सव गुरुचरण सेठी, मुख्य अतिथि सावित्री अग्रवाल ने के हाथों में दीप प्रज्वलित कर इसका उद्घाटन किया गया। आपको बता दें कि यहां बहुत सारे दुकान और स्टॉल, साथ ही साथ मनोरंजन के बहुत सारे कार्यक्रम भी हो रहे हैं। यह उत्सव कुल 8 दिन तक चलने वाला है, जिसमें काफी भारी मात्रा में लोग आते हैं और यहां पर आकर महोत्सव का आनंद लेते हैं। महोत्सव आज उद्घाटन राज्यपाल महामान्य राज्यपाल उद्घाटित कर महोत्सव निश्चिंत भाव में गोटे भाईचारा कथा आज निमापड़ा यह एक लोक महोत्सव में परिणत हो सारी लोक ग्रहणीयता प्रचंड भाव में वृद्धि पाई यारी मध्यम आम प्रगति पथ निमापड़ा को आज उन्मोचित कर महामान्य राज्यपाल दुई जन संबर्धित करते महोत्सव तीन दिन धरिकी आज रोज आज दो दिन धरिक चलो ये महोत्सव मध्यम आम निमापड़ार जो भाईचारा अच्छी बैंश सिंह फोटा जीता ये जो भाईचारा कथा अच्छी आज प्रतिफलित टीवी वन इंडिया न्यूज के लिए निरुपमा दास की रिपोर्ट, केंद्रापड़ा, उड़ीसा। उड़ीसा के नयागढ़ में 27 तारीख से लेकर 30 तारीख तक होने जा रहा है खंडपड़ा महोत्सव। आपको बता दें कि यहां स्थानीय मधुबन मैदान में सारी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। यहां पर 27 तारीख से 30 तारीख के बीच में काफी बड़ा महोत्सव किया जाएगा। इस महोत्सव में पल्लीश्री मेला के साथ मीना बाजार और साथ ही दर्शकों के लिए पारंपरिक नृत्य का भी आयोजन किया जाएगा। इस मौके पर हजारों की संख्या में दर्शक आएंगे और उनके द्वारा यहां पर प्रदर्शनी भी दी जाएगी। इस मौके पर मान्यगढ़ सिनेतार का शोभा वर्धन करेंगे और इसके साथ ही सुसज्जित रंगीन रंगमंच का सभी लोग लुत्फ उठाएंगे। इस तरीके से 30 तारीख तक होने जा रहा ही है खंडपड़ा महोत्सव, इसीलिए स्थानीय मधुबन पड़िया में सभी इंतजाम तैयारियां खत्म हो रही है। पल्लीश्री मेला के साथ मीना बाजार दर्शकों की खूब आकर्षणीय होगी। पारंपरिक नृत्य के साथ कई रंग बेरंग आलोक में साजिश होगी रंगमंच।
हजारों दर्शकों की कोलाहल प्रकम्पित होगी मधुबन प्रांगण में कही मान्यगण्य विशिष्ट सिनेमा तारका को लोक रंगमंच का शोभावर्धन भी होगी। नयागढ़ जिला खंडपला ब्लॉक मधुबन पड़िया परिसर से विरोचि निरंजन दास टीवी वन इंडिया न्यूज। आपणकर नाँ टे कहले प्रदीप किशोर मिश्र आप जो खंडपड़ा जो हूँ महोत्सव पॉलिसी मेला 2019 कौन केमी तार प्रस्तुति सब सरी खंडपड़ा महोत्सव तथा पॉलिसी मेला 2019 आसंता डिसेम्बर 27 तारीख रु 30 तारीख पर्यंत 4 दिन व्यापी खंडपड़ा कला विकास परिषद आनुकूल्य अनुष्ठित होगा जाऊँगी। प्रायतः वर्तमान प्रस्तुति पर्व चली प्रायतः शतकड़ा 70 भाग काम सरी जाइए। आसंता काली सरकारी एवं स्वयं सहायक गोष्ठीर माँ महिला मैंने समस्ते आसवे से मानी 50 गोटी स्टल रखा जा लोक मान मनोरंजन पर डांस दोली ठारु आरंभ करी विभिन्न प्रकार मीना बजार रखा जाइछि सहित फूड स्टल रही लोक मान आकर्षण करने विभिन्न आम ओडिशा बाहर एवं ओडिशा भितर सुनामधन्य कंठशिल्पी तथा नृत्यकार मैंने आसुचान से कला नैपुण्य प्रदर्शित करेंगे। तेणु आम ये उत्सव मध्यम खंडपड़ा बुड़ी जाऊ लोककला एवं लोककला केमती बंची रहा एक छोट प्रयास रखीचु। तेणु समस्त जनसाधारण को यही माध्यम आम जनवाक चाहूँ आसतु आमको सहयोग करूँ एवं यही 4 दिन व्यापी होता खंडपड़ा महोत्सव को उपभोग करूँ। आपणकर नाँ टे कहले सुशांत कुमार पाड़ी। आप खंडपड़ा आम देख लु गोटे पॉलिसी मेला हो बड़ सिस्टम कर कौन किम सब आयोजन सरी विषय कहले प्रायतः सबकि आयोजन सरी जाइए। आपत देखिए ये वर्ष मुझे भावी धूमधाम हम आम खंडपड़ा महोत्सव आम चाहूँ खंडपड़ार कोण अनुकोण ये महोत्सवटा व्यापू समस्ते यार महोत्सव मजा नियंतु खंडपड़ा निर्वाचन मंडल सबू जतेक जनसाधारण अच्छा छोट पिला आरंभ कर वृद्धा वयस्क वृद्धा पर्यटन समस्ते यार मजा नियंतु समस्त निमंत्रण कर समस्ते आसिक महोत्सव में सामिल हूँ गोटे नुआ चेतना सृष्टि करने गोटे बुड़ी जा कला को तार उत्थान करने आम गोटे छोट प्रयास मात्र आम कला विकास परिषद तरफ ये खंडपड़ा महोत्सव। टीवी वन इंडिया न्यूज के लिए निरंजन दास की रिपोर्ट खंडपड़ा उड़ीसा। केंद्रापड़ा में एक लीगल सर्विस कैंप का उद्घाटन किया गया। इस कैंप के आयोजन में हर विभाग के अधिकारीगण को बुलाया गया था। आपको बता दें कि इसमें मुख्य अतिथि जिलापाल श्री समर्थ वर्मा जी थे। इनके साथ ही डिस्ट्रिक्ट जज वसुदेव पांडा और साथ साथ सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस श्री ब्रह्मानंद गुगरिन महंती जी भी मौजूद रहे। ओएस एडीएम बसंत कुमार राउत और श्री देवाशीष नायक जो की मेंबर ऑफ सेक्रेटरी है उन्होंने भी यहाँ पर आकर अपनी शिरकत की। हर सरकारी सुविधा को लेकर यहाँ पे चर्चा की गई और इस आयोजन में हर डिपार्टमेंट का एक अलग अलग स्टॉल लगा हुआ था में लोगों के द्वारा और सरकारी सुविधाएं और योजनाओं के बारे में गंभीर रूप से चर्चाएं और विस्तृत जानकारी मुहैया कराई गई। मेगा लीगल सर्विसेज कैंप एटा नालसार नेशनल ईयर रही नालसार द्वारा एटा निर्देश पालन कराई एवं जो 21 जिले में होती एपर्तंत यहाँ आम एक मिसेक 21 जिले रहा यह भाया प्रोग्राम यादारा बहुत विभिन्न प्रकार बेनिफिशियरी जो मैंने अच्छा धरतु जमी तीन टा टपिक नहीं गोटे अनऑर्गेनाइज लेबरर्स आउ गोटे हूँ पॉवर्टी एलिवेशन आउ गोटे मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम आजिकल देखिथे जो मेंटल इल मेंटल हेल्थ लोक मैंने नेग्लेक्ट होती किसी सुविधा सुजोग मिलूना से जी बापा चाकरी कर एंटाइटल टू गेट पेंशन यही जो कर्मशाला आयोजन करने द्वारा बहुत लोग सेनसीटाइज हे लु रईट कौन से जापारे और सेने जमी वंचित नुंत अवहेलित निजी मन न करती आम गोटे सुस्थ समाज से बंची रे समस्त से आम जमी सामने सर्विस टू मैनकाइंड सर्विस टू गॉड आमर मूल लक्ष्य सबु लोक समस्ते भले रे कौसी असुविधा हम ना यही कर्मशाला सचेतनता शिविर मध्यम लोक मान सचेतन करने कार्यक्रम आयोजन कर सर आम कहीपर कि जितने प्रशासन स्तर में अवहेलार शिकार होता बेले आप द्वारा न्याय पाँच ना शुणु यहाँ बर्तमान सेमती कहारी द्वारा अवहेला कहींपरि आमर गोटे कथ अच्छी कालर बस ए जगत प्राणी कालर आयत से काल बसे सर्वे चली पवन जेने घनावली बर्तमान आम स्वावलंबी आम खाली समस्ते कौन स्वाभिमान सहित बंचवा स्वावलंबी हवा और स्वावलंबी हाँ आम जो लोक चरित्र बहुत सचेतन हवा दरकार आम कमी लोक चरित्र को ठीक भाव में गठन करें समस्त परस्पर भितर सहानुभूति भाईचारा भाव पोषण करवा तेणु आमर बर्तमान समाज गोटे एमती अवक्षाड़ जाइए।
सरजी को जो अधिकरण सभा था कौन कार्यक्रम था निर्देश कौन भाव ये कर्मशाला आम उद्देश्य हूँ लोक मैंने जो आईन विषय अज्ञ अच्छा से मानक आम आईन विषय किसी धारणा देवु से सचेतन होकर जो न्याय दाबी से किपरी आईन संगत उपाय पूरण करें से विषय धारणा सुस्थ वातावरण कमी सृष्टि हुए समाज में सुस्थ समाज से जो दुर्बल श्रेणी लोक मानती आम सचेतन करूँ यह ही उद्देश्य से जो कर्मशाला ए प्रकार आम ओडिशा रे वर्तमान सुधा 21 कर्मशाला कर सारी जो थे 51,000 रु ऊर्ध लोक उपकृत हो सारी चेष्टा आम जारी रही टीवी वन इंडिया न्यूज के लिए निरुपमा दास के साथ सुजाता गोस्वामी की रिपोर्ट केंद्रापड़ा ओडिशा।